आज की रेसिपी को बनाने के लिए मैंने कद्दूकस किया हुआ एक कच्चा आलू लिया है, जिसका पानी मैंने अच्छे से निचोड़ कर निकाल दिया है। अब मैं इसमें आधा छोटा चम्मच करीब कसूरी मेथी डालूंगी। नमक मैं इसमें स्वाद के अनुसार डालूंगी। 1 पिंच करीब हमें इसमें लाल मिर्च पाउडर डालना है और 1 पिंच करीब ही हमें इसमें हल्दी पाउडर डालना है। ड्राई मसाला इसमें मैंने 1 आलू के हिसाब से लिया है। अब मैं इसमें एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालूंगी। साथ ही मैं इसमें आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालूंगी। आधा छोटा चम्मच हम इसमें अजवाइन डालेंगे हाथों से क्रश करके। इन सभी चीज़ों को हम चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिल जाए। देखिए इन्हें हमने अच्छे से मिला लिया है। अब एक दूसरी प्लेट में मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, जिसमें मैं आधा छोटा चम्मच करीब हल्दी पाउडर डालूंगी। आधा छोटा चम्मच ही मैं इसमें धनिया पाउडर डालूंगी। लाल मिर्च पाउडर में इसमें 1 छोटा चम्मच डालूंगी। नमक हमें इसमें थोड़ा कम ही डालना है क्योंकि हमने आलू में भी नमक डाला है। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालूंगी मैं इसमें। हरी मिर्ची डालने के बाद मैं इसमें आधा छोटा चम्मच करीब जीरा डालूंगी। अमचूर इसमें हमें आधा छोटा चम्मच करीब डालना है। इन्हें भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर एक प्लेट में मैं 1 कप करीब गेहूं का आटा लूँगी। नमक हम इसमें थोड़ा कम ही डालेंगे। 1.5 चम्मच करीब मैं इसमें तेल डालूँगी। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बनेगा। इन्हें मिलाते हुए थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक बढ़िया सा डो तैयार कर लेंगे। जिस तरह से हम नॉर्मली बनाते हैं वैसे ही हमें बनाना है। पानी हमें इसमें थोड़ा थोड़ा डालना है क्वांटिटी के हिसाब से। देखिए डो हमारा तैयार हो चुका है। डो को मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लूँगी। अब इसमें से थोड़ा आटा लेकर मैं इसकी एक लोई बना लूँगी। 1 चम्मच करीब हमें इसमें से आटा लेना है। देखिए जितना हम रोटी बनाने के लिए लेते हैं। इसमें थोड़ा सूखा आटा डालकर मैं इसकी एक रोटी बेल लूँगी। नॉर्मल रोटी से हमें इसे थोड़ा पतला बेलना है। इसे हम थोड़ा बड़ा भी बेलेंगे। रोटी हमारी तैयार हो जाएगी, उसके बाद मैं इसमें ब्रश की सहायता से तेल लगा लूँगी। अब जो हमने प्याज की स्टफिंग तैयार करी थी उसे हम रोटी के आधे हिस्से में अच्छे से लगा देंगे चारों तरफ। इसे हमें रोटी के आधे हिस्से में लगाना है। अब मैं इसके ऊपर सूखा आटा डालूंगी। रोटी को हम दूसरे किनारे से फोल्ड कर लेंगे। इसके ऊपर भी मैं तेल लगा लूँगी। अब हमने जो आलू की स्टफिंग तैयार करी थी वो हम इसके ऊपर लगा देंगे। अच्छे से चारों तरफ फैलाते हुए इसके ऊपर मैं लगा दूंगी। सूखा आटा भी हमें इसके ऊपर डालना है। इसे भी हम फोल्ड कर देंगे। अब थोड़ा सूखा आटा डालकर इसका मैं पराठा बेल लूँगी। पराठा हमें हल्के हाथों से बेलना है, वरना हमारी स्टफिंग बाहर आ जाएगी। देखिए पराठा हमारा तैयार हो चुका है। ऐसे ही हम और पराठे बना लेंगे। पराठे सेकने के लिए मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक तवा लिया है। इस पर मैं तेल लगा लूँगी अच्छे से। अब पराठे को हम इस पर डाल देंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें इसे सेक लेना है। देखिए जब एक तरफ से हमारा पराठा सिक जाएगा हम इसे पलट लेंगे और इस पर तेल लगा देंगे। एक तरफ अच्छे से तेल लगाने के बाद मैं पराठे को पलट लूँगी। दूसरी तरफ भी हम इस पर तेल लगा लेंगे। पराठा हमारा अच्छे से सिकने लगेगा तब हम इंडक्शन की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। देखिए पराठा हमारा अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। देखिए बहुत ही कम समय में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और स्वादिष्ट गर्मा गर्म हमारे पोटैटो ऑनियन पराठा बनकर तैयार है। फ्रेंड्स आपको अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स।